होली आने वाली है और होली पर्व के लिए रेलवे प्रशासन ने पुरी निजामुद्दीन और विशाखापट्टनम निजामुद्दीन के बीच 2 फेरे के लिए होली स्पेशल ट्रेन चलाने का निर्णय लिया है। जी हां, दोनों ही ट्रेनें बिलासपुर और उस्लापुर से होकर चलेंगी और इस तरह से बिलासपुर और उस्लापुर से लगभग 1 नहीं 2 नहीं बल्कि 7 होली स्पेशल ट्रेन चलने वाली है। बहुत ही अच्छी पहल और ऐसी जानकारी के लिए आप जुड़े रहिए इंडियन न्यूज़ के साथ।